بسم الله الرحمن الرحيم اللہ جل شانہ نے انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اور جنوں کو, پھر اپنا قرب دینے کے لیے مخصوص مہینے, مخصوص راتیں, مخصوص دن, مخصوص گھڑیاں, مخصوص لمحے عطا فرمائے کہ میرے بندوں کو میرا قرب 100% ملے اور تعلق 100% ملے, اور میرے بندے میرے قرب میں, میرے قریب ہونے میں مزید بڑھتے چلے جائیں, اور میری دوستی میں. ایک عمل اگر کسی جگہ کا شروع کیا جائے, اس کی تاثیر اس وقت ملتی ہے جب اس عمل کو تکمیل تک پہنچایا جائے. اللہ اکبر سے لے کر سلام پھیرنے تک ایک عمل ہے, اور یہ ایک عمل ایسا ہے کہ اس کو تکمیل تک پہنچائیں تو پورا ثواب ملے گا. ایک بندہ سلام, ابھی امام نے سلام نہیں پھیرا اور وہ پہلے سے اٹھ کے چلا گیا, اور وہ کہنے لگا کہ اس سے بھی ایک اور اونچی عبادت ہے جو مجھے کرنی ہے. اس کے سامنے ایک عبادت کے فضائل تھے کہ اگر یہ پڑھ لیں یا فلاں جگہ یہ کر لیں تو اس سے فائدہ ہوگا. امام نے سلام نہیں پھیرا اور وہ ایک اونچی, اس سے اونچی عبادت کے فضائل کی شکل میں اٹھ کے چلا گیا, تو وہ تو ساری اس عبادت کا نور ختم کر کے گیا ہے. اس عبادت کا سارا نور ختم کر کے گیا ہے, کیونکہ وہ تو عبادت کو تکمیل تک پہنچا کے نہیں گیا. بعض اوقات ہماری جو روحانی دنیا ہے, روحانی دنیا میں جو چلا کروایا جاتا ہے اس میں زمان و مکان کی بڑی قید ہوتی ہے. غور سے سننے کی بات ہے, زمان و مکان کی, ایک ہی وقت ہو ایک ہی جگہ ہو, ایک ہی وقت ہو ایک ہی جگہ ہو, اس کی بہت قید ہوتی ہے. اور اس سے عمل کے اندر تاثیر ملتی ہے, اس سے عمل کے اندر طاقت ملتی ہے, اس سے عمل کے اندر قوت ملتی ہے, اور وہ شخص عامل بنتا ہے اور پھر کامل بنتا ہے جب ایک ہی جگہ ہو اور ایک ہی وقت ہو. اور پھر اس میں اگلی چیز اس سے زیادہ اہم ہوتی ہے, عمل کے جو آخری ایام ہوتے ہیں وہ بہت حساس ہوتے ہیں. ان آخری ایام میں عمل کی تکمیل کے لیے جو بندہ بیٹھتا ہے اس کو اٹھانے, اس کا ذہن غلط کرنے, اس کو مغالطوں میں ڈالنے, سامنے بے شمار انوکھے حالات لانے میں ان قوتوں کا بہت کردار ہوتا ہے جو اس کو خیر تک نہیں پہنچنے دیتی اور رکاوٹیں ڈالتی ہیں عمل کے آخری دنوں میں. مثلاً میں ایک تھوڑی سی مثال دیتا ہوں, میں آپ کے سامنے دو واقعات بیان کرتا ہوں. کہنے لگے کہ اس عمل کو کرنے کے لیے ایک بڑا چراغ بناؤ. اس نے ایک بہت گہرا ایک چھوٹا سا تھال لیا, اس میں تیل بھرا اور بتی اس میں ڈالی, وہ بتی ڈالی جو پہلے لالٹین میں ڈالتے تھے. لالٹین میں ایک لمبی سی بتی ہوتی ہے, جتنا ٹکڑا ضرورت ہوتے تھے کاٹ لیتے تھے, وہ لمبی بتی ڈالی اور گڑھا کھود کے بیٹھنا ہے اور اس کو دیکھنا ہے, اور 40 دن تک یہ بتی جلتی رہے اور 40 دن تک تو نے یہ عمل دیکھنا ہے. ہاں جب 30 دن گزر جائیں گے پھر آخری 10 دن تیرے بہت مشکل ہوں گے, اس میں تجھے سنبھلنا بھی ہے اور جمنا بھی ہے. دو چیزیں, سنبھلنا بھی ہے اور جمنا بھی ہے. 30 دن بڑی سہولت سے گزر گئے, یہ میں دیکھی دنیا کی باتیں بتا رہا ہوں, جنہوں نے دیکھا ان کی باتیں بتا رہا ہوں. 30 دن بڑی سہولت سے گزر گئے. 30 دن کے بعد جب 31واں دن آیا تو اس نے دیکھا کہ تصویر جو ہے اس کی
महसूस हुआ कि यह तस्बीह नहीं है, यह तो कोई नरम नरम चीज बन गई है, फिर एहसास हुआ यह तो सांप है, और जब उसने तस्बीह हाथ में नीचे ऐसे छोड़ी वो तो सांप की तरह हरकत करने लग गया कि ये क्या हुआ, एकदम परेशान। फिर उसे अपने उस्ताद का, अपने मुर्शिद का कौल याद आया, ख्याल करना आखिरी जो अशरा है वो तेरा बड़ी एहतियात का है, अब जमने का भी है और संभलने का भी है, तुझे यहां से उखाड़ेंगे, उखाड़ेंगी ये कुव्वतें, जागते रहे बाप, काम की बात अर्ज कर रहा हूं। उसने परेशान, अब ये सांप को मैं कैसे पकड़ू, सांप को मैं कैसे पकड़ू, उसको आवाज आई तो उसने फिर से उसको सांप को पकड़ा। जब सांप को पकड़ा तो वो तो मूसा अलैहिस्सलाम का असा था, हाथ लगाते ही पहले सांप था, हाथ लगाते ही फिर लग, जब हाथ लगाई लगाया वो तो तस्बीह थी, बहुत परेशान हुआ, लेकिन नुकसान ये हुआ इतनी देर की तस्बीह में मुगालता और खलल पड़ गया, अब यहां से कमी शुरू हुई। जैसे कलम हम अंधेरे में बैठे लिख रहे, उसकी स्याही हो गई खत्म, हम लिखते जा रहे लिखते जा रहे लिखते जा रहे लिखते जा रहे, वर्क पे कलम ने निशान तो छोड़ा लेकिन बगैर स्याही का निशान छोड़ा, देखा तो इतने सफे खाली थे, ओहो ये क्या हुआ, वो तो स्याही खत्म हो गई थी दरमियान में। इंसान जब, जैसे आप हजरात हैं शुरू रमजान से, या बाद हजरात 15 शाबान से तशरीफ लाए यहां, और अब आखिरी अशरा आने वाला है, अब इस आखिरी अशरे में ये बहुत बड़ी इबादात, बहुत बड़ी तस्बीहात, बहुत बड़े जिक्र, इस नाम पे ये उखाड़ेगा भी और संभलने भी नहीं देगा। हजरत हाजी दादुल्ला महाजिब मक्की रहमतुल्लाह के पास जब हजरत ने हिजरत नहीं की थी, हजरत को खत आया कि मक्का मुकर्मा में हूं, बहुत लुत्फ मिल रहा, क्योंकि वहां महीनों का हज होता था और सालों का हज होता था, बहुत लुत्फ मिल रहा, बहुत सुकून मिल रहा, अगर इजाजत हो शेख की, यहां कुछ दुर्वेश हैं उनकी सोहबत में रहूं, अगर हुक्म हो तो तवाफ करूं, काबा की सबसे अफजल तरीन इबादत, उसके बाद दुआ है, इबादत है, और उसके बाद काबा को देखना है, वो भी सवाब है। अब आप जैसे हुक्म फरमाएं, उस दुर्वेश की, जो कुछ दुर्वेश वहां होते हैं उनके हल्के लगते हैं, जिससे दिल की दुनिया बदलती है, इस्लाही हल्के लगते हैं, वहां बैठूं या तवाफ करूं। अब मुर्शिद ने जो खत का जवाब दिया, बड़ा अनोखा दिया जवाब, यह दिया कि यह बता, अगर तेरी आंखें दुखती हों तो क्या तू पहले आंखों का इलाज करेगा या कुरान पढ़ेगा? जी बोले, क्या तू पहले आंखों का इलाज करेगा या, अगर आंखें तेरी दुखती हो तो क्या करेगा, हैं? आंखों का इलाज करेगा, आंखें होंगी तो कुरान पढ़ूंगा। तो फरमाने लगे, तवाफ भी कर लिया कर, लेकिन उन मशायख और दरवेशों की सोहबत में जरूर बैठा कर, उससे यह होगा तेरा इस दिल इस काबिल होगा कि उसका बर्तन सीधा हो, और उस बर्तन में फिर वो थोड़ी सी चीज डालेंगे तो ज्यादा बरकत हो जाएगी। अच्छा, पहले दिन 31वें दिन तो तस्बीह वाला कहा, तस्बीह वाली कहानी शुरू हुई, अब 32वें दिन को देख लें। 32वें दिन महसूस हुआ कि मेरे नीचे कुछ चूहा घुस आया, ऐसे एकदम उठा देखा कुछ भी नहीं, निश्चित से हिल गया, वो जो जमान और मकान था एक ही जगह बैठना। हदीस में क्यों आता है कि जो फजर की नमाज के बाद अपनी जगह से हिलने के बाद ये अमल करे, ये फजीलत है, आता है अपनी जगह ना छोड़े और ये अमल करे, उसकी ये फजीलत है, क्यों? आप सोचें, जो असर की नमाज के बाद अपनी जगह से हिले बगैर ये तस्बीहात फातिमा पढ़े, 33 दफा सुभान अल्लाह, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह, और 34 दफा अल्लाहु अकबर, क्यों आता है?
मैं आपको हदीस के हवाले से अर्ज कर रहा हूं। अगर अपनी मर्जी जिस वक्त चाहे इबादत कर लेते, फिर फजर का वक्त तायुन न होता, फिर असर का तायुन मुतायन न होता, फिर चाश्त इशराक अवाबीन जोहर असर तायुन न होता कि इस तरफ सूरज हो जाए तो ये असर का वक्त हो गया, इस तरफ हो जाए तो मगरिब का हो गया, फिर तायुन न होता। मालूम हुआ जमान और मकान। अच्छा, मकान का तायुन न होता, मकान से मुराद जगह। जुमा नमाज बंदा घर में भी करवा लेता, उन्होंने कहा जी आज हमारे घर में जुमा नमाज हो रही है। उसने कहा भाई जमात तो घर में हो सकती है, को मुसल्ला तो हो सकता है, पर जुमे के मस्जिद का होना जरूरी है। रोजाना उसके साथ वाक्य हुए। आखिरी दिनों में जब चार दिन रहते थे, एक अजीब वाक्य हुआ। वाक्य ये हुआ, उसने एकदम देखा कि एक खानदान है, झोपड़ी है, एक मर्द है बूढ़ा, थका हारा मारा हुआ आया, माई बच्चों से थकी हुई है, छोटे छोटे बच्चे हैं, गलेदा कोई इधर भाग रहे हैं, कोई बच्चे इधर भाग रहे हैं, कोई इधर भाग रहे हैं, कोई इधर, एक दूसरे से लड़ रहे हैं और हैं भूखे। अम्मा रोटी दे, अम्मा खाना दे। अब ये तस्वीर कर रहा, इसके सामने नक्शा ये हुआ, अम्मा रोटी दे, अम्मा खाना दे, अम्मा ये दे, अम्मा ये दे। अगर मैं कहां से ले आऊं, तेरा बाप अभी आएगा, लाएगा, थोड़ी देर हुई, थका हुआ बाप आ गया, करे आज रोजी लगी नहीं है, कुछ भी नहीं, बच्चे रोने लग गए, रोने लग गए, मियां बीवी का आपस में झगड़ा हो गया। अच्छा, बीवी ने पहले से आग जलाई हुई थी और इस तैयारी में चलो लाएगा, तो आग पहले से जलाई हुई लकड़ियों की आग थी, उसको आग लगते लगते कुछ वक्त लगता था, चलो मैं कर लूंगा, कर लूंगी। वो आया तो वो खाली हाथ, अब हैरान क्या करें, मियां बीवी का आपस में झगड़ा हो गया। जब मियां बीवी का आपस में झगड़ा हो गया और खूब झगड़ा हुआ, तो शोहर ने कहा ये बच्चों से मैं जान छुड़वाता हूं, इनको उठा के खुद इनको चूल्हे में डालता हूं। उसने बच्चों को उठा के चूल्हे में डाला, ठौ ठौ की आवाज आई, बच्चे जलने लगे, चीखो पुकार का एक अनोखा मंजर, बंदे को जलते। यह तस्वीर बोला और देखने लगा, सारे बच्चे जला दिए, कहने लगे अब ये तस्वीर वाला है, इसको भी उठा के डालता हूं। ये जो अब तस्वीर वाला है ना, ये जो बैठा हुआ है, मैं तो गई थी पनिया भरन को, भला हुआ मेरी घाघर टूटी, और तो पनिया भरन से छूटी, मेरे सर से टली बला, और मैं तो गई थी राम जपन को, भला हुआ मेरी माला टूटी, मैं तो राम जपन से छूटी, मेरे सर से तली बला, जप और जापा दोनों मरे, नारायण हरे नारायण हरे नारायण हरे नारायण हरे। आप कहेंगे ये क्या, अरे तुम्हें क्या खबर, किसी को हवाला चाहिए तो दे सकता हूँ। हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह ये हिंदी के दोहे अल्लाह की मोहब्बत में जब पढ़ते थे, उनका रोने की कैफियत क्या होती थी, वो फिर सुने। हजरत शेखुल हदीस ने लिखा, मेरा मौजू फिर बदल जाएगा। वो वाक्य याद रखना कि अब कहते हैं इसको भी उठा के डालें। उस जिमन में ये भी सुना दूं, हजरत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह ने लिखा कि मुझे नींद इतनी आती थी, इतनी गहरी नींद आती थी कि मैं हरम में था तो मैं फजर पढ़ के सो गया। जब फजर पढ़ के सोया, ऊपर धूप आ गई, और मक्का की धूप, मक्का की धूप, धूप आई और मेरा बिस्तर नीचे चादर बिछी हुई खेस, ऊपर का कुछ मैंने चादर ओढ़ी हुई थी, पसीना पसीना धूप में हो गया, मेरी आंख न खुली, धूप ऊपर आ गई, मैं भीग गया, आंख न खुली, इतनी मेरी नींद थी, मैं सोया हुआ था, सख्त सर्दी में बारिश हुई, मेरे बिस्तर के नीचे से पानी गुजरता रहा, मेरी आंख न खुली, बिस्तर के नीचे से पानी गुजरता रहा, मेरी आंख न खुली। जब शाह इलियास रहमतुल्लाह अलैह और हजरत मदनी अल्लाह के इश्क और मोहब्बत में रोते थे, मेरी आंख खुल जाती थी। वो रोना क्या होगा, वो किल बिलाना, वो दर्द, वो अंदर का गम, वो अंदर की कुढ़, वो अंदर की तड़प, वो क्या होगी।
कि जब ये दो दुर्वेश रोते थे क्या मेरी आंख खुल जाती थी, इनका रोना इतना था। और लिखा है कि हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह हिंदी दोहे अल्लाह के इश्क में, ये हिंदी दोहा उन्हीं का है, अल्लाह के इश्क में वो पढ़ते थे और रोते थे। जब अंदर इश्क हो ना, अंदर इश्क हो फिर हर चीज में लज्जत है अगर दिल में मजा हो। हमारे मोहल्ले में एक खातून होती थी, उसका बच्चा जवानी में मर गया था, रेडियो चलती उसमें कोई गाना लगा हुआ होता था, किसी घर में जाती थी जल्दी से बंद कर देते थे, उसे हर गाने के हर बोल में अपना बेटा याद आता था, उसे हर इश्क की हर आवाज में अपना पुत्र याद आता था, जवान गबरू वो याद आता था, और फिर रोती रोती बदहाल हो जाते थे, वो बंद कर देते थे। जब अंदर इश्क लगता है, जब अंत है, फिर हर बोल में इधर देखता हूं उधर तू ही तू है, हर बोल में अल्लाह और अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह का इश्क नजर आता है। फिर वो हिंदी के दोहे हो या फिर अपनी जुबान हो या अरबी हो, कोई भी हो, इसको भी उठा के झोंक दो। अब जब उसको उठा के ऐसे पकड़ने लगे तो एकदम अपनी जगह से हटाओ, बस वही नुकसान हो गया। वो तो सारा का सारा ऐसे मंजर था। ये जो आखिरी अशरा है, आखिरी अशरा उन लोगों के लिए, एक वो है जो यहां आएंगे आखिरी अशरे में, एक वो है जो पहले से चल रहे, याद रखिएगा, एक वो है जो पहले से चल रहे, कभी उनको इससे बड़ी इबादत की तवक्कोआत दिलाएगा, इससे बड़ी इबादत, कभी उनसे कहेगा कि बस अब घर ईद जाके करनी है, कर ले ईद कोई हर्ज नहीं, कभी उनसे किसी मंजर के बारे में, कभी उनसे कहेगा कि फला जगह एक दुर्वेश है वो आखिरी अशरे में तफसीर पढ़ाते हैं, फला जगह एक गार में आखिरी अशरे में चिल्ला होता है, फला जगह एक ये अमल होता है, अमल आखिरी आखिरी अमल वो निचोड़ होता है, मधानी चलती रही चलती रही चलती रही, चलते चलते अब तो मक्खन निकलने का वक्त आया, मधानी चलते चलते अब तो मक्खन निकलने का वक्त आया, अब तुझे ये संभलने नहीं देगा। कभी बदगुमानियों के नाम पे, कभी इससे बड़ी इबादत के नाम पे, इससे बड़ी इबादत। तो शेख ने फरमाया अगर तेरी आंखें खराब हो तो बता तू क्या करेगा, अपनी आंखों का इलाज करेगा या कुरान पढ़ेगा, लिहाजा तवाफ भी कर लेकिन उनकी सोहबत में बैठ उन दुर्वेशों की, ताकि तेरे दिन को दुनिया बदले। और फिर कुछ हिस्से के बाद ख्वाब आया, खत आया शेख के पास, और अर्ज करने लगे शेख अल्लाह आपको जजाए खैर दे, आपने बर वक्त खत फरमाई, अब मैं पहले मैं सारा दिन तवाफ करता था, अब मैं कुछ वक्त वहां बैठता हूँ और तवाफ भी करता हूँ, अब एक तवाफ में दिल में वो नूर मिलता है जो पहले 70 तवाफों में नहीं मिलता था, एक तवाफ में दिल में वो नूर मिलता है जो पहले 70 तवाफों पे नहीं मिलता था। हर के खहद हम नशीनी बा खुदा, हर के खहद हम नशीनी बा खुदा, ओ नशीन दर हजूरे औलिया। शेख फरमाते हैं जो ये चाहता है कि मैं हर वक्त अल्लाह जल्ल शानहु के साथ बैठूं, जाओ उसे कह दो ओ नशीन दर हजूरे औलिया, वो अल्लाह वालों के साथ जाके बैठे, ऐसे है वो हर वक्त अल्लाह के साथ बैठा हुआ है। हर के खहद हम नशीनी बा खुदा, ओ नशीनत दर हजूरे औलिया, ऐसे है जैसे वो अल्लाह वालों के साथ बैठा है, अल्लाह वालों के साथ बैठा है। जिंदगी के आखिरी अय्याम और इबादत के आखिरी अय्याम, दो लफ्ज याद रखिएगा, जिंदगी के आखिरी अय्याम
जब जिंदगी के ताने बाने, अब एहसास है इस बात का, गुजर गई उम्र, अब बोनस पे चल रहे हैं, बहुत खा लिया, बहुत पी लिया, बहुत गुजर गई, अब इसमें एहतियात के शैतान किसी ऐसी इल्लत किल्लत और जिल्लत में न लगा दे, या किसी जिंदगी के ऐसे हिस्से में न डाल दे और जहां इंसान सारी जिंदगी का खटिया वटिया और सारी जिंदगी की कोशिशें कावशें सारी जाय कर बैठे। एक अब्र आया, बादल आया, और किन के पास आया? पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास। बादल आया और आवाज आई, मैं रब हूं, अब्दुल कादिर तेरी तुझसे मैं राजी हो गया और तेरी इबादतें इतनी हैं, तुझसे मैं सब इबादतें मैंने कबूल कर दी, जा आज के बाद कोई इबादत ना कर, तुझे किसी इबादत की नहीं। बस सोचने लगे ये क्या हुआ, अहकामात इलाही तो आखिरी मौत के आखिरी लम्हे तक है, इधर मुझे अब्र कह रहा है कि आज के बाद सब इबादत खत्म, ये क्या? फरमाई शैतान है, कहने लगे ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयल अजीम। आवाज आई, अब्दुल कादर आज तुझे तेरा इल्म बचा गया। फिर कहने लगे नहीं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयल अजीम, मुझे अल्लाह ने बचाया, मेरे इल्म ने नहीं बचाया, मुझे अल्लाह ने बचाया। और ये वाक्य कब हुआ? जिंदगी के आखिरी अय्याम में, जब विलायत पूरे कमाल पे थी, गौसियत और मकाम रिजालुल गैब और अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह का ताल्लुक पूरे कमाल में था, ये उस वक्त वाक्य हुआ है। आखिरी अय्याम, आखिरी अय्याम जिंदगी के और आखिरी अय्याम इबादत के, हाजी के लिए हज के बाद, ये मैं अपना मुशाहदा बता रहा हूं, जिनका जिनकी रवानी दिन के बाद होती है ठीक, वरना जिनकी रवानी हज के 20-25 दिन के बाद होती है, उनको आखिरी अय्याम गुजारने बहुत मुश्किल होते हैं और वहीं इबादत को संभालना जरूरी होता है, और बहुत मुश्किल और बहुत कम है जो इबादत को संभाल के घर आते हैं, बहुत कम है। क्यों? क्यों? ये हमें दौलतमंद देखना पसंद ही नहीं करता, क्योंकि खुद खाली है, नहीं समझे? देखे तो मुझे समझे, आंखों से आंखें मिले, कुछ आंखों से भी पी जाती है। यह हमें दौलतमंद देखना पसंद ही नहीं करता, यह हमें खाली देखना चाहता है। क्यों? खुद खाली है, खुद खाली है, इसके पास कुछ है ही नहीं, यह अपना सब कुछ, अपना सब कुछ अपनी अना में दे बैठा है। अबा वस्तकबरा, ये अना में दे बैठा है। आलिम था, आरिफ था, मार्फत बड़ी जानता था, आलिम था, आरिफ था, मार्फत बड़ी जानता था, आबिद था, इबादत बड़ी की थी, पर आशिक नहीं था। हाय, आशिक नहीं था। अगर आशिक होता फिर दलीलें ना मांगता, फिर वजाहतें ना मांगता, फिर ये ना कहता कि बस अब मेरा आखिरी अशरा जो है, शायद मैं इससे कहीं और बड़ी इबादत किसी गार में होगी, वहां जाके करूंगा। नहीं, वो कहता नहीं, मैं इमाम जब तक सलाम नहीं फेरेगा मैं सलाम नहीं फेरूंगा, इमाम के सलाम के बाद मेरा सलाम होगा। आलिम था, आरिफ था, आबिद था, पर आशिक नहीं था। खा गया इसको ये रोग। आशिक होता तो कहते ठीक है मेरे आका, मेरे सामने आदम का पुतला बनाया, उसमें रूह आपने अपने अमर से फूंकी और फिर उसको फरमाया अब इसको सजदा कर, हम मुझे खजूर के तने को कहें आपका हुक्म, आप मुझे दीवार को कहें आपका हुक्म, आप मुझे किसी चीज को कहें, मेरे सामने तो हुक्म की हैसियत है। आशिक के सामने किस चीज की हैसियत होती है? किस चीज की हैसियत? जोर से बोलें, हाँ, आशिक के सामने हुक्म की हैसियत होती है। फिर आशिक ये नहीं देखता अब ये छोटी इबादत है या बड़ी इबादत है,
आशिक देखता है अब यहां हुक्म क्या है। अगर ये आशिक होता, ये आशिक होता, और देखो गलती आदम से भी हुई और गलती शैतान से भी हुई, एक अड़ गया, एक झुक गया, क्या कमाल की बात है। एक अड़ गया, चलने दे नहीं, मैं इसको सजदा नहीं करता। हुक्म किसका? अल्लाह अकबर, रब का। और जालिम अपना मकाम देख, इतने ऊंचा तेरा मकाम है, फरिश्तों का उस्ताद है, इबादत का कोई कायनात का हिस्सा तूने नहीं छोड़ा, कोई पल कोई लम्हा नहीं छोड़ा, इतनी बड़ी खता कर बैठा, झुक जा मौला माफ कर दे, सजदा फौरन। नहीं, अपनी अना में बह गया। और खता आदम अलैहिस्सलाम से भी हुई और वो रोते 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 रोते, मैं चकूंज मांगो कुरलावा, रोते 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 आखिरकार रब को मना लिया। मैं आपको खुलूस से कह रहा हूं, ये आखिरी अय्याम बड़ी मोहतात, आखिरी अय्याम, इसमें बड़े अजीब और गरीब अंदाज से तुझे तस्बीह खाने से निकालेगा या तस्बीह खाने में रह के तेरा वक्त जाया करेगा। और बताऊं, आखिरी अय्याम अल्लाह जल्ला शानहू ने हर रात को कदरदानी की रात और हर ताक रात को मजीद कदरदानी की रात, ये आखिरी अय्याम जाय कराएगा औरतों के बाजारों में, खरीदारियों में, ईद की खुशियों के नाम पे, ईद की खरीदारी के नाम पे, नई जूतियों में, नए कपड़ों में, नई चीजों में। कोई वालिद रहमतुल्लाह अलैह ने, अम्मा ने कोई ऐसा मिजाज बताया था, आज तक याद नहीं कि ईद की खरीदारी की हो। जिस दिन मेरा निकाह था मैंने वही पुराने कपड़े पहने हुए थे, पुराने से मुराद जो आम मामूल में पहनता हूँ, वही जूती पहनी हुई थी, और किसी को पता नहीं था। मैं जो ससुराल गया वो कहने लगे, दूल्हा कहाँ है, इसमें से कोई है कौन, देखे तो सही कौन है दूल्हा, ना कोई फर्क, ना कोई चीज, ना कोई अंदाज। निकाह में भी वही थी। मैंने मगरब से असर से मगरब क्लीनिक किया, असर से मगरब, और मगरब के बाद जो है चार बंदे चले गए और मस्जिद में निकाह हो गया। और फिर दूसरे दिन जो है अल्लाह के फजल से तमाम गोराबा जितने भी थे शहर के, उनको बुला के वलीमा हो गया। बदतरीन वलीमा है जिसमें गरीब ना हो, और तू गरीब को बुलाए ना वलीमे पे, गरीब को धक्के दे और पह कह के सारी उम्र तेरे दिल मिले रहे, जुड़े रहे, दीवाना है। गरीब को तू धक्के दे और बकायदा पहरे बिठाए और फिर सारी उम्र तेरे दिल जुड़े रहे और सारी उम्र तेरा घर में सुकून हो। आखिरी अशरा, आखिरी अशरा, ईद की खरीदारी के नाम पे हर रात कीमती रात, यूं रात जाय कर बैठा, यूं रातों को जाय कर बैठा। ख्याल करना, आखिरी अशरा बड़ा हसास है और बड़ा अहम है, इसमें फैसले सोच समझ के कीजिएगा, इसमें फैसले सोच समझ के कीजिएगा, इसमें फैसले सोच समझ के कीजिएगा। एक वाक्य सुनाऊं आपको, एक मस्जिद में आखिरी अशरे में एक बहुत बड़े आलिम वाले थे, बहुत बड़े खुदा रसीदा थे और बड़े आलिम भी थे। वो तशरीफ ले गए, नमाज पढ़ी, यानी शहर के दूसरी किसी और कोने में सफर में थे तो नमाज पढ़ी, देखा तो वहां कुछ इतकाफ वाले हैं, वो उनसे मिलने आ गए। उनसे पूछा, आप क्या करते हैं यहां? उन्होंने कहा, सोते हैं, कुरान पढ़ लेते हैं, तस्बीह पढ़ लेते हैं। फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हजरत क्या हुआ? फरमाया, इतना कीमती लोग, इतने कीमती लोग मस्जिद में आए हो और उनकी तरबियत करने वाला कोई ना हो,
आज लोगों को फुर्सत नहीं है मस्जिद में आने की। इमाम साहब अपनी तकरीर खत्म करके आखिरी खुतबे में, जब खुतबा भी खत्म होने वाला होता है, जुमे की नमाज में उस वक्त आता है नमाजी, दौड़ता भागता, ऐसा है। वह मजमे के पास कहां फुर्सत है, लोगों के पास वक्त नहीं है, बेतलबी इतनी बढ़ गई। फिर फरमाया, देख उनमें से एक बंदे को फरमाया, उनसे ताल्लुक वाला था, तुझे चाहिए था मुझसे पूछता, तुझे मैं ऐसी जगह भेजता जहां दिन रात के मामूलात होते और दिन रात तेरे दिल की दुनिया बदलती, तेरे मन की दुनिया बदलती, तेरे जज्बों की, तेरे सोचों की दुनिया बदलती, मैं तुझे वहां कहता, तू वहां आखिरी अशरा गुजारता। फिर फरमाया, अगर इबादत ही मतलूब थी, इबादत ही मतलूब थी, वो तो बहुत ही ज्यादा की गई, लेकिन इबादत करने वालों को किसी ने सहाबी नहीं कहा। फरमाया, सोहबत मतलूब है, सोहबत मतलूब है, सोहबत में रहने वाले को सहाबी कहा गया। अब एक दूसरे की सोहबत में रहने से कोई सहाबी तो नहीं बन सकता, उसके लिए मोहम्मद का आना जरूरी है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फरमाया कि अल्लाह के हबीब खत्म नबूवत के सदके उनकी जो है अब नबी कोई नहीं आएगा। फरमाया कि एक जमात 12 बंदों की, 14 बंदों की, 20 बंदों की, 100 बंदों की, 1000 बंदों की, 10000 बंदों की, एक जमात, एक जमात ये उस सोहबत की कमी को पूरा करने का पूरा पूरा इजाला करती है, उस सोहबत की कमी पूरा करने को, अगर उसमें बंदा रहे। कभी नागवारियां आएंगी तो बर्दाश्त करना सीख जाएगा, उसको इबादत करते देखेगा तो खुश शौक पैदा हो जाएगा, उसको माफी मांगते देखेगा तौबा का एहसास होगा, उसके आंसू बहते देखेगा तो एक आंसू इसका भी बह जाएगा, वरना रोने वाली शक्ल तो बन ही जाएगी। आखिरी अशरा जिंदगी का हसास है, इबादत का आखिरी, इबादत के आखिरी लम्हात। तवाफ करने के बाद सही करनी पड़ती है, तवाफ करते करते बंदा थक जाता है। सही में दो मकाम ऐसे हैं जहां कबूलियत की इंतहा होती है, एक सफा एक मरवा। वहां कुछ देर खड़े होकर अल्लाह से मांगना बहुत जरूरी है, और अगर जल्दी पड़ी हुई हो, जल्दी पड़ी हुई हो, तो वहां बंदा खड़ा नहीं होता और बंदा वहां से गुजर जाता है, आगे से आगे जाता है। अब अगर यही वो आ गई फिर भी बात कि इबादत का आखिरी वक्त है, मसलन तवाफ किया, एहराम बांधा, पहले कितनी दूर हजारों मील से एहराम बांध के आया, एहराम बांध के आया, फिर वहां आके उसने तवाफ किया, रश मशक्कत अय्याम हज, तवाफ करने के बाद अब आखिरी मरहला है, वो कौन सा है, वह सफा मरवा का, सही का। अब इस आखिरी मरले में शैतान जो है यहां तक फरमाया, वजू पे एक शैतान मुसल्लत है, कहता है जल्दी कर, दुआ के वक्त एक शैतान मुसल्लत है, कहता है जल्दी कर, नमाज के ऊपर एक शैतान मुसल्लत है, कहता है जल्दी कर, आखिरी आखिरी अशरे पे अपनी नजर रखनी है, आखिरी अशरे पे अपनी नजर रखनी है। ईद की खरीदारियों के नाम पे घाटा न कर बैठना, या तस्बीखाने में आए हैं जमान और मकान का ख्याल रखना, जमान यही है कि आखिरी अशरा पूरा हो जाए, और मकान यही है कि तस्बीखाना मेरा मकान है, तस्बीखाने के इहाते में, तस्बीखाने का इहाता ये मेरा मकान है, ये मेरी जिंदगी है, ये मेरा ओढ़ना बिछोना है। तस्बीखाना इसकी मुसलसल कदरदानी बढ़ती चली जाए, कदरदानी बढ़ती चली जाए। खुदा ना खास्ता बाज़ों का ऐसा होता है को वक्त ज्यादा गुजर जाए, तो कोई वक्त ज्यादा गुजर जाए तो उसका नुकसान हो जाता है कि इंसान के अंदर तलब अजमत कम हो जाती है। अगर वक्त ज्यादा गुजर जाए, पहले पहल की तलब और होती है, आखिरी पहर की तलब और होती है। तो मेरी आपसे दरखास्त है
यह जो आज़्म लेके आए हैं तस्बीखाने में कयाम का, इस आज़्म को सामने रखें, पहले दिन से अब तक अपनी जिंदगी को परखें, मेरे जज्बे क्या थे, मेरी सोचें क्या थी, मेरी कोई अंदर तब्दीली नहीं आई, कुछ भी नहीं आया, ठीक है, कुछ भी नहीं हुआ, क्यों? ये दौलत थोड़ी होगी, दौलत थोड़ी होगी तो उसको बहुत थोड़ा करके दिखाएगा और कहेगा और कमा, और अमाल थोड़े होंगे तो ज्यादा करके दिखाएगा बहुत कर लिया, अब रेस्ट कर। छोटी सी नेकी करेगा अगर, शैतान उसको बढ़ करके दिखाएगा और फिर अपनी बड़ाई का बना के दिखाएगा कि देखो लोग, वो तो इतना भी नहीं कर रहा, वो तो इतना भी नहीं कर रहा, तूने इतना कर लिया, बहुत हो गया। मेरी आपसे दरखास्त है, दुनिया के एतबार से, दुनिया के एतबार से अपने आप को कभी ना परखें, ईमान के एतबार से परखें कि मेरा ईमान सबसे कमजोर है और मुझे ईमान वालों की सोहबत में रहना है। अच्छी सोहबत कितनी बड़ी जरूरी चीज है, मैं आपको एक आयत बताता हूँ, आपको फौरन समझ आएगी। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईन्ना इरजई इला रब्बिक मर्जिया। अब आगे सुने, फदखुली फी इबादी, या अल्लाह जन्नत में सीधा भेज ना, पहले मेरे नेक बंदों के साथ जाओ मिलो। वदखुली जन्नती, कितनी अजीब बात है, क्यों भाई मैं अपना तर्जमा अपनी मर्जी से कर रहा क्या? फदखुली फी इबादी, इबादी को निकालो यहां से, ये नेकों के साथ या ऐसा ऐसा मजमा जिनमें नेक लोग शामिल हों। क्या पता इस मजमे में कितने ऐसे हैं जिनको रोज मदीने वाले का दीदार होता है, कितने ऐसे हैं जिनको अल्लाह का खास ताल्लुक मिला है, कितने ऐसे हैं जो हाथ उठाएं तो रब रजना फरमाए, कितने ऐसे हैं जिनकी अल्लाह से मोहब्बत और ताल्लुक आखिरी हद तक पहुंची है, कितने ऐसे हैं जो तौबा करके पाक होके ऐसे आए जैसे आज माने जना है। थे मुजरिम रात पवे तो बेदर्दानो, नींद भी आरी आवे ते दर्द मनानो, याद खुदा दी सुतिया आन जगावे, क्यों पता रात के किसी पहर में दिन के किसी लम्हे में, तौबा करके, और तौबा करने वाले के बारे में है कि तौबा करने वाला ऐसा है जैसे आज माँ के पेट से पैदा हुआ है। क्या लम्हा क्या खबर, इस मजमे में ऐसे तायबीन हो, आबेदीन हो, सालेहीन हो, साजेदीन हो, क्या खबर। तौबा करने वाले, इबादत करने वाले, नेकी करने वाले, सजदे करने वाले, तेरी नजर में वो आम इंसान है, उसकी बारगाह में अजीम इंसान है। और वो बात कि आका ने फरमाया ये बंदा सादा सा जा रहा, फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मफहूम है अगर ये किसी की सिफारिश करे, जमानत दे, कोई इसकी जमानत कबूल न करे और कहीं निकाह का पैगाम भेजे, कोई इससे शादी न करे, और ये बंदा दूसरे के बारे में अगर किसी की जमानत ले, जमानत कबूल हो जाए, निकाह का पैगाम भेजे, इसको रिश्ता देने के लिए तैयार हो, फरमाए सारा हिजाज इन बंदों से भर जाए, लेकिन ये जो बंदा जिसको कोई अहमियत नहीं देते, ये उन सबसे ऊंचा है। मफहूम अर्ज किया, कोई ऐसे बाजुकात कोई बंदे हकीर से होते हैं, हमारी नजर में हकीर है पर उसकी नजर में, अल्लाह की नजर में अल्लाह के फकीर हैं, अल्लाह के फकीर हैं, हमारी नजर में हकीर हैं। ये मजमे में अल्लाह पाक ने भेजा है, मेरी तरफ देखते रहे जरा, मेरी तरफ तवज्जो कीजिए, अल्लाह वालो ये अल्लाह ने भेजा है, अब आखिरी अशरा करीब करीब है, अब आखिरी अशरे में कोई जिंदगी का ऐसा फैसला न कर बैठे जिससे सारी पिछले सारी के सारे वो निजाम हमारा मुनकते हो जाए और उससे वास्ता और रबता खत्म हो जाए, बल्कि इस आखिरी अशरे में अपनी हिम्मत, अपनी मेहनत, अपनी तवज्जो, अपना ध्यान और अपनी संजीदगी और अपनी यकसुई हो, बढ़ जाए, बढ़ जाए। फिर बाद में बात यह होता है, बंदा अजनबी था, करीब नमाज पढ़ी एक दफा दो दफा, करीब बैठे दोस्ती लग गई, एक दूसरे से हाल अहवाल लिया, उसने कहा चल फला जगह चलते हैं, उसने कहा चल फला जगह चलते हैं, उसको भी उठा उखाड़ा और खुद भी उखड़ा,
और न उधर के रहे न उधर के रहे। तो मेरी दरखास्त है, खरीदारियों के नाम पे आखिरी अशरा जाय न हो, ईद की तैयारियों के नाम पे आखिरी अशरा जाय न हो, और पता नहीं किन किन चीजों के नाम पे आखिरी अशरा जाय न हो। इस आखिरी अशरे के एक एक पल को, इस आखिरी अशरे के एक एक लम्हे को, इस आखिरी अशरे की एक एक सांस को हमने अपनी जिंदगी में करीब से करीब करके कीमती बनाना है, और हमारे लम्हे कीमती से कीमती बनते जाएं, और बल्कि एक दूसरे के लिए कांटा मैन बन जाएं। वो क्या होता है, ये आपने ट्रेन नहीं देखी, गाड़ी इसकी एक लाइन तो सीधी जा रही है, एक लाइन इधर से निकलती आगे जाके खत्म हो जाती है, स्टेशनों भी होती इन लाइन में, इधर जाती बाजार जा रही होती है आगे जाके खत्म हो जाती है। अब गलती से ट्रेन बाजोकात इस पे चढ़ जाती है, कांटा मैन क्या करता है, यूं पकड़ के इधर कांटा खींचते इधर उसको असल ट्रैक पे असल लेन पे चढ़ा देते हैं। तो एक दूसरे के लिए कांटा मैन बन जाए। अगर कोई बंदा खुदा ना खास्ता कहीं गलत फहमी में, कहीं मुगालते में और किसी सुनी सुनाई में अगर ट्रैक से हट रहा, असल मंजिल से हट रहा, असल रास्ते से हट रहा, एक दूसरे के लिए कांटा मैन बन जाए, एक दूसरे के लिए कांटा मैन बन जाए, एक दूसरे के राहों को लाने, प्यार मोहब्बत की राहों पे लाने का जरिया बन जाए। तो फिर ख्याल करना तस्वीर जो है फिर शाम बन जाएगी, ख्याल करना फिर तस्वीर जो है हिलने लग जाएगी, उसकी नहीं हिली ना हो मकसद किसी किसी ने शक्ल में, और कभी वो नक्शा भी आएगा मियां बीबी का झगड़ा, सबको जला, उन्हें कहा इसको ही पकड़ो, चल तू भी जा। ये मंजर आएंगे बड़े बहुत अजीब और गरीब मंजर देखने को मिलेंगे, सुनने को मिलेंगे, परखने को मिलेंगे, पर ख्याल करें हमने जन्म है सारी दुनिया की सारे लफ्जों की हकीकत सुम मस्तकाम, और वो जम गए सुम मस्तकाम, और वो जम गए। हाँ अफला यंजुरून इलल इबली कैफ खुलिकत, तू ऊंट को नहीं देखता, दवा दवा है, एक गुलाम के हाथ में उसकी लगाम पकड़ी हुई, बच्चे के हाथ में सौ ऊंटों की कतार जा रही है, बस इत्तिबा करके मान के चल रहे हैं। वइलल इबली कैफ खुलिकत वइलस सवाई कैफ रुफ़िअत, आसमानों जितने हौसले हो छोटे छोटे हौसले लेके चले, वाइलल जिबाली नुसीबत, और पहाड़ देख बड़े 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 तूफान आए और बड़ी बड़ी आंधी आए अपनी जगह से न हिले, वाइलल अर्द कैफ सुतहत, और जमीन की तरह हो जा, सौ तेरे पर थूके, कोई खोटे ठोके, कोई ठोकरे मारे, और जमीन फिर भी नफा दे, अच्छा कोई बात नहीं। ये जिंदगी के गुजारने के अंदाज है जो मैंने आपने गुजारने हैं, आखिरी अशरे को पहले से बता रहा हूं, क्यों करीब करीब है, आज 18वां रोजा है, करीब करीब है, जमान और मकान का ख्याल रखना, ये जमान और मकान जब मिला रहा और उसमें पाबंदी रही तो आखिरी अशरे में अल्लाह बड़ा करीम है, झोलियां भर के ही रवाना कर देगा। अब बैठ के अल्लाह का जिक्र, अल्लाह के ध्यान के साथ, अल्लाह की तवज्जो के साथ, और आखिर में मुराकबा इस तसव्वुर के साथ कि अर्श इलाही से नूर मेरे दिल पे आ रहा और मेरा दिल अल्लाह अल्लाह कह रहा, तसव्वुर जमाएं, फिर इंफरादी औकात में इस मुराकबे के वक्त को बढ़ाएं, और पहले तसव्वुर नहीं जमेगा, पहले सिर्फ ख्याल आएगा, मश्क करते करते एक वक्त आएगा कि इसका तसव्वुर भी जम जाएगा, दिल के आईने में है तस्वीर यार, फिर ये कैफियत हो जाएगी जब जरा गर्दन झुकाई देख ली, फिर ये कैफियत हो जाएगी, फिर अल्लाह का तसव्वुर अल्लाह का ध्यान दिल में इतना जम जाएगा, फिर थोड़ा सा गर्दन झुकाएगा और इसे अल्लाह की मोहब्बत और नूर मार्फत नजर आएगा। अफ़ज़ल ज़िक्र ला इलाहा
لا إله إلا الله محمد رسول الله يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على النبي الكريم وعلى وصحبه وأهل بيته وعترته أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.